अभी हम कुछ वर्ड्स लिए हैं, वो वर्ड्स में हर वर्ड में 2 वावेल हैं और वो एक साथ नहीं आए हैं, अलग अलग है। तो याद रखना, कोई वर्ड में अगर 2 वावेल आए एक साथ नहीं, अलग अलग, बीच में कंसोनेंट्स होंगे, तो पहले वावेल को स्ट्रेस देना है, ज्यादा बोलना है, सेकंड वावेल को नहीं। कितने बार याद रहेगा? कोई वर्ड हो उसमें 2 वावेल एक साथ नहीं, अलग अलग आए, बीच में कंसोनेंट्स आए, पहले वावेल को स्ट्रेस देना, ज्यादा बोलना, सेकंड को बिल्कुल नहीं के बराबर बोलना। क्लियर हो गए? समझ में आ गया? एक बात, जैसे हम लिए हैं डॉक्टर। डॉक्टर एक वर्ड है, इसमें 6 लेटर्स हैं, DOCTOR। क्लियर हो गए? पहला वावेल है औ और दूसरा भी औ है, 2 वावेल। तो हमें क्या करना है? एक वर्ड के अंदर अगर 2 वावेल आए एक साथ नहीं, बीच में यहां सीटी है, ठीक है, कंसोनेंट है, तो पहले वावेल को स्ट्रेस देना, इसको थोड़ा हाई करना पिच और इसको लो। एक बात याद रहेगा, जैसे मैं पढ़ता हूं डॉक्टर, इसको डॉक्टर नहीं पढ़ना, डॉक्टर डॉक्टर डॉ मैं ओ में साउंड में दे रहा हूं स्ट्रेस, पहला वावेल। सेकंड में टॉ नहीं कह रहा हूं, डॉक्टर, सेकंड वावेल को मैं स्ट्रेस नहीं दे रहा। और एक बात याद दिला दूं, अगर ये लेटर आर, इंग्लिश अल्फाबेट का 18 नंबर लेटर, क्यू के बाद आर, क्यू का सीरियल नंबर 70, आर का 18 में है, और ये आर लेटर इंग्लिश अल्फाबेट के 18 सीरियल में है, 18 में। अगर ये कहीं आए उसके पहला वाला लेटर वावेल हो, याद रखना, चाहे ए हो, ई हो, आई हो, औ हो, यू हो, कहीं भी आर अगर एक वावेल द्वारा फॉलो किया गया हो तो याद रखना ये आर नहीं पढ़ना। क्लियर हो गया? जैसे लास्ट में आर है, उसके जस्ट पहले वाला लेटर औ है, औ एक वावेल, तो आर को नहीं पढ़ना। क्लियर हो गया? डॉक्टर और टर्म नहीं करना, थोड़ा साइलेंट हो जाएगा। क्यों हुआ बता दिया मैं। आर कहीं आए उसके जस्ट पहले वावेल लेटर आए तो याद रखना आर इज एब्सोल्युटली साइलेंट। लिखते हैं, पढ़ते नहीं। हम पढ़ते हैं, यहां पे 2 वावेल हैं, पहला वावेल औ है, इसको मैं स्पेस देता हूं, देखिए डॉक्टर, डॉक्टर, डॉक्टर नहीं कह रहा हूं, डॉक्टर, सिस्टर, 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 गलत हो गया, रा तो साइलेंट है, बता दिया, ई है उसके में। सिस्टर में 2 वावेल, आई है और ई है, यहां पे आई का साउंड ई है, सा, ई, सा, टा, अ, सिस्टर, सिस्टर, डॉक्टर, मदर, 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 ऐसे नहीं, मदर, फादर, ब्रदर, ड्राइवर, टाइगर, इस तरह। तो आज आप इतने वर्ड में प्रैक्टिस करेंगे और ठीक से आपका रीडिंग स्पीकिंग सही हो जाएगा। ठीक है, तो हम सीखे आज, अगर कोई वर्ड के अंदर 2 वावेल्स आए और वो एक साथ ना अलग अलग हो, बीच में कंसोनेंट्स हो, पहला वावेल पढ़ा जाएगा, स्ट्रेस होगा, उसमें चाप डालना है, ज्यादा साउंड करना है, सेकंड को नहीं।
और कोई वर्ड में अगर आर लेटर आए, उसका जस्ट पहले वाला लेटर वावेल हो तो आर साइलेंट होगा। क्लियर हो गए? जैसे हम पढ़ते हैं डॉक्टर, सिस्टर, मदर, फादर, ब्रदर, ड्राइवर, टाइगर। क्लियर? धन्यवाद।